हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने माइक्रोमैक्स IN1B एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो आपको सबसे पहले तो कुछ छोटी छोटी कन्फर्मेशन यहाँ पे कर लेनी है। देखिए, आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि आपका जो मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ है वो किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। अगर हमारा मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ जो है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड रहता है ना, तो हमारे स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो इस ब्लूटूथ को बंद कर देना है। ये भी चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन जो है साइलेंट मोड पे कहीं एक्टिवेट तो नहीं है। अगर एक्टिवेट है तो इसे आपको बंद कर देना है, मतलब साइलेंट मोड से हटा देना है। अब ये भी चेक करना है आपका फोन जो है ना, मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड कहीं आपका चालू तो नहीं है। ठीक है, अगर ये चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है। ठीक है, एक आपको काम करना है कि आपके मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा साउंड का, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलती है, इसे टैप करना है। अगर डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग भी अगर आपकी चालू रहती है तो इसे आपको बंद कर देना है। ठीक है, तो ये सारी सेटिंग आपको बंद कर देना है जितनी मैंने आपको बताइए। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना ये है कि आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है। रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो हैंग करता है, स्पीकर में से साउंड की प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, ऐसे बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको एक काम और करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना नीचे की साइड में, इसे आपको अच्छे से साफ कर लेना है। क्योंकि होता है ये है कि हमारे फोन को हम रेगुलर यूज करते हैं तो इसके स्पीकर के अंदर जो ना थोड़ी बहुत जो धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो आपको स्पीकर को जो है ना अपने फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ कर लेना है। अब दोस्तों इसके बाद आपको एक काम और करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सिस्टम है ना वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती है। तो आपके मोबाइल फोन का सिस्टम जो है वो अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए, इसके लिए आपको मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में सिस्टम अपडेट टाइप करना है। आपको नीचे की साइड में ये लिखा हुआ आ जाएगा सिस्टम अपडेट, इसे टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा, इसे टैप करना है। आपका फोन सिस्टम अपडेट के इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना यह है कि आपको अपने फोन को ना रीसेट कर देना है। देखिए, आपको अपने फोन को ना रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज आपको अपने फोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे नीचे की साइड आपको ये सिस्टम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर दीजिए या फिर उसका बैकअप ले लीजिए। ठीक है, दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए सारे प्रोसेस आप यूज करिए तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना यह है कि आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, जो आपके एरिया के आसपास होगा, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए ना वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन की किसी सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से अगर आपके स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।